फाइनली हमने पेट्रोल डाल दिया गई और अब जा रहे पार्थ वाटरफॉल। जाने दे पार्थ वाटरफॉल देखने की जब जा रहे, जो कि यहाँ से अब 13 किलोमीटर के आसपास रह चुका है। तो वहाँ पे भी जाएंगे, आपको नज़ारा दिखाएंगे क्या है क्या नहीं। खाना पीना भी सब हो चुका है, सब निकल चुके हैं बाहर लोग। तो ये थोड़ी सी ज्यादा ऑफ रोडिंग कर चुकी है। यहाँ पे क्या है, आई थिंक रोड बन रही है ना, तो इसलिए ऑफ रोडिंग बहुत ज्यादा है। क्या बोलते, इसलिए बड़े बड़े ट्रक भी चलते हैं, मिट्टी भी बहुत ज्यादा उठ रही है। यहाँ पे ऑफ रोडिंग बहुत ज्यादा है। तो हमने सलाह ली है 30 किलोमीटर के आसपास बाइक, और ये कुछ बना रही है। हमने 30 किलोमीटर बाइक चला दी है भाई। तो अभी फाइनली 10 किलोमीटर इतना दूर रह चुका है। तो लोकेशन में बताते हुए तो यहाँ पे बहुत ज्यादा ऑपरेशन दिखे हैं। तो फाइनल गाइस हम पहुंचने वाले हैं, जो कि यहाँ से सिर्फ 2 किलोमीटर तक दूरी रह गया है। तो यहाँ पे पूरी ऑफ रोडिंग है भाई, पूरी की पूरी ऑफ रोडिंग। आराम से भाई। कैसा रोड है? हाँ? अब तो मेरे को बताओ ना यार, ऐसा थोड़ी होता है, तेरे को पूछना पड़ता है ना कैसा रोड है कैसा नहीं। तो गाइस ये जो पुल के ऊपर से रास्ता जाता है ना, वहां पे नहीं, वो नीचे जो जाता है ना, वहीं से उतर जाना भाई। ये पूरा देखो ये आ गए वो पार्थ वाटरफॉल। इसको डैम में ही डाल दूंगा भाई मैं। बाद में डाल दे, मेरे को तेरे को पानी में धक्का दे दूंगा। यहाँ पे आ जा, वहाँ पे कहाँ जा रहे? बहुत ज्यादा धूप है भाई आज तो यहाँ पे आ रहे हो तो थोड़ा संभल के आना भाई, वरना यहाँ पे क्या है, लोग गिर जाते हैं पानी में। ऐसे ही कूदते हैं ना, तो वैसे ही गिर जाते हैं भाई, तो ध्यान रखना। ये देखो ये सब पत्थर है भाई। और ये है पार्थ वाटरफॉल।